आपण पाहत आहात जनता न्यूज एक्सप्रेस संघात सध्याच्या निवडणूक प्रक्रिया आणि उभे असलेले उमेदवार यावर पत्रकार परिषदेत जोरदार टीका केली वाढती महागाई आणि बेरोजगारी यामुळे सर्वसामान्य जनता त्रस्त आहे देशात अनेक प्रश्न अनुत्तरित असतानाच लोकसभेच्या निवडणुका लागल्या आहेत मात्र आज जे उमेदवार या निवडणुकीत उभे आहेत ते करोडपती आहेत प्रचंड संपत्तीचे मालक असलेल्यांनाच पुन्हा निवडून द्यायचे का असा सवाल आदित्य तो उपस्थित अगर आप बात करना चाहते हैं तो खुद उतर जाइए इस उम्मीदवार का नाम क्या है आ, हमारे पास बड़ी संख्या में उम्मीदवार है तो एक नाम लेना सही नहीं होगा तो आ, जैसे मीडिया के पास सूत्र बहुत होते हैं तो सूत्रों ये के हवाले आप कलेक्टर ऑफिस में से इन्फॉर्मेशन निकाली बड़ी संख्या नहीं जैसा कि कि आपने कहा चुनाव सिर्फ इसी लोकसभा क्षेत्र से आप उम्मीदवार उतार रहे तो हैं। है। सारे सारे तो हम मुंबई में नहीं लग जाएंगे क्योंकि सिस्टम का बहुत बड़ा फेलियर हुआ है हमने कोशिश किया ऑनलाइन फॉर्म भरने का लेकिन हम ऑनलाइन फॉर्म भरने की वजह से वेबसाइट

एजुकेशन के अलावा स्पोर्ट्स है और इक्वालिटी बाबा साहब अंबेडकर जी का जो तो संविधान है वो इक्वालिटी सिखाता है तो इक्वालिटी के ऊपर काम करेंगे और मेंटल यूथ को आगे बढ़ाने का काम किया जाए सर कितने उम्मीदवार खड़े हैं आपके और कहां-कहां खड़े रहेंगे सभी साउथ मुंबई से बड़ी झाल है।, है जी अभी तक क्योंकि टेक्निकल इश्यूज आ रहे थे हैं। हमने सोचा था हम 144 लागू है हमने सोचा था कि हम आ, बड़ी तादाद में वहां नहीं रुकेंगे और ऑनलाइन भरेंगे फॉर्म बट टेक्निकल मैल की वजह से हम भर नहीं पाए उतने फॉर्म ऑनलाइन तो अब आज, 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 आज का लास्ट दिन जो तो है हम इस वक्त वहां दस उम्मीदवार के ऑलरेडी भर चुके हैं जनहित की सेवा प्रोग्रेस

ये महिला है बहुत सारी महिला किसी किसी ना किसी पार्टी के बीच लोकप्रिय हैं के काफी है। और आपके चुनावी मैदान में कूदने से क्या लगता नहीं आपको विपक्षी पार्टियों में हलचल मची हुई है मैंने सोचा नहीं पर अगर हलचल मचती है तो मचे और अगर जगह में है तो क्यों हमारा युवा से युवा फाउंडेशन का एक नारा भी है युवा से युवा जनहित में जाए तो बचे क्यों नहीं अब जो होना है वो तो होना है लोगों को समझना चाहिए वोट किसे देना चाहिए या किसे नहीं देना चाहिए अगर आप लोगों को लगता है कि संविधान खतरे में है तो वोट मत दीजिए और आपको नहीं लगता तो वो वोट दीजिए अब होली को कौन डाल सकता है आप हमारे चैनल के माध्यम से मुंबई और देश की जनता को क्या मैसेज देना चाहेंगे युवा मेरा मैसेज युवा को ही है कि आगे देश की तरक्की आगे की पीढ़ी जो है युवा यही देश को आगे लेकर जा सकती है एक साथ आइए और देश के लिए काम कीजिए बाबा साहब का जो संविधान है उसको समझ के उसको अपने दिलो दिमाग में बसा के उस पर खेलिए प्रोग्रेस की मांग आपकी क्या मांग है कि ये मशीन हटनी चाहिए क्या मार्केट से मांग करके क्या फायदा होने वाले क्या ये मशीन तो हटेगा कोशिश तो सभी कर रहे हैं और अगर ये सच है कि मशीन मैनेज होते हैं तो फिर हटना चाहिए और अगर साबित नहीं हो पाता है कि मशीन सेट नहीं होते तो फिर चलते रहना चाहिए पर जिस जिन देश ने ये, ये मशीन को बनाया था वो खुद यूज नहीं कर रहे और हम अभी भी यूज कर रहे हैं ईवीएम मशीन ने हमें सब स्कैंडल ही दिए हैं और जब बैलेट बॉक्स था तो हमें बहुत अच्छे राजनीतिक लोग मिले ईवीएम के कारण अब क्या हो रहा है देश में अब हम उस पर ज्यादा टिप्पणी नहीं कर सकते आ, जस मैं पहला बोलो है आ, स, हा सिस्टम जो मोटे प्रमाण लोक हटी उतरले कारण लोक त्रस्त आहेत खूप मोठे विषय आहेत जे त्यांची सॉल्व होत नाहीत म्हणून मी लोकांना एवढंच बोललो की आत्म आत्मनिर्भर भारत हा मोहीम एक चालवला आहे देशामध्ये તેચા અનુશંગાને મીસ लोकांना शिकवलंय त्यांना सांगितलं की तुम्ही સ્વતંત્ર સિસ્ટમમાં ઉતરો જબ તક આપ ખુદ સિસ્ટમ મે નહીં ઉતરોગે આપ અપને પ્રોબ્લેમ્સ કા हल નહીં ઢૂંળ પાહોગે આપ બહોત સાલો સે દરબદર ભટક રહે હો તો મેં ચાહતા હું કી આપ ખુદ સિસ્ટમ મે ઉતરો और सरकार की आंखों में आंख डालकर बात करना है तो आप इलेक्शन लढी हा इलेक्शन लोकसभेचा मी लढत नाही आहे आणि माझं फक्त उद्देश आहे आ, लोका आ, आ, की लोकांनी उतरावं स्वतः आणि लढावं आणि लोकांसाठी काम करावं लोक जी आलीत या मोठ्या संख्येत मी कोणालाच मी सांगितलं नाही पहिलं की तुम्ही उतरा मी त्यांच्या विषय ऐकल्यानंतर मी एक त्यांना फक्त अडवाईस दिलं की तुम्ही स्वतः उतरा आणि आपोपच संख्या वाढत गेली आणि मला माहितीच नव्हतं की समाज सामाजिक कार्य करता करता कसं हजारो लाखो लोक माझ्याशी जोडले म्हणून माझं एकच आहे की तुम्ही स्वतः उतरा म्हटलं लोक त्रस्त आहेत खूप वर्षापासून ही लोकं माझ्याशी जुडलेली आहेत आणि ही संख्या वाढतच चालली आहे रोज सगळ्यांना मी हाच एक माझा अडवाईस दिला की तुम्ही उतरा आणि मी तुम्हाला पाठिंबा देतो तुम्ही लढा आणि कारण लोक जी आहेत ती जिथपर्यंत स्वतः उतरत नाही तिथपर्यंत आता काही होणार नाही हे आम्हाला दिसतंय आणि कॅन्डिडेट तुम्ही म्हणताय की रिजेक्ट होत आहेत तर हा काही टेक्निकल इश्यू असेल मला असं वाटत नाही की सरकार मुद्दामून असं काहीतरी करेल कारण सरकार पण बाबासाहेबांच्या संविधानाला मानतं हे मला असा विश्वास आहे तर मला वाटत नाही मुद्दामून कोणाचा ना कॅन्सल होत असेल आपण विचार केलेला नाही मी समाजसेवेमध्ये खूप खुश आहे आणि लोकांच्या चेहऱ्यावर काम केल्यानंतर जी जी स्माईल आहे त्यांचा चेहरा बघून जो सॅटिस्फॅक्शन आहे ते मला वाट अजून अजून तरी नाही अचूक बातम्या दीपक विचार अन्याय विरुद्ध वाचा फोडणारे परखड विचारांचे सार्वभौम दैनिक प्रजासत्ताक जनता